आपने बारिश के रूप में सिर्फ पानी ही बरसता देखा होगा। ये सुनने में अजीब लग सकता है, लेकिन जिन ग्रहों पर बारिश होती है उन पर बारिश में पानी ही बरसे ये जरूरी नहीं है। उदाहरण के लिए जैसे कि हमारी पृथ्वी पर पानी की बारिश होती है, वही वीनस यानी शुक्र पर सल्फ्यूरिक एसिड की बारिश होती है। नेपट्यून पर बारिश के रूप में डायमंड्स बरसते हैं। HD 189733b प्लैनेट पर कांचों की बारिश होती है। वहीं टाइटन पर बरसात के रूप में मेथेन बरसता है और ओगिल TR56b नाम के इस ग्रह पर लोहे की बारिश होती है। और न जाने ऐसे ही कितने सारे प्लैनेट्स होंगे इस पूरे ब्रह्मांड में जहां पर ऐसे ही अजीबोगरीब चीजों की बारिश होती होगी। और आपको ऐसे ही स्पेस और साइंस से जुड़ी वीडियोस में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।